हेलो मिस रानी। रानी जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया है। तो चलिए रानी जी, देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ कि वफा के बदले बेवफाई ना दिया कर, मेरी उम्मीद ठुकरा कर इनकार ना किया कर। रानी, कि वफा के बदले बेवफाई ना दिया करो, मेरी उम्मीद ठुकरा कर इनकार ना किया कर। तेरी मोहब्बत में हम सब कुछ खो बैठे हैं, कि तेरी मोहब्बत में हम सब कुछ खो बैठे हैं। जान चली जाएगी इम्तिहान ना लिया करो, कि जान चली जाएगी इम्तिहान ना लिया करो। लव यू रानी, आई लव यू।